अस्सलाम वालेकुम, मैं मंसूर ऑटो से। ये है जी सुजुकी एवरी जापानीज़। इसकी इंजन चेक लाइट ब्लिंक कर रही है। चेक कर रहे हैं, करते हैं क्यों कर रही है। इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। कोड इसका आ रहा है जी P0302 सिलेंडर 2 मिस फायरिंग। चेक करते हैं जी ये क्यों मिस फायरिंग हो रही है। स्कैनर कह रहा है कि 2 सिलेंडर जो है वो मिस फायर कर रहा है। पहले इसकी वोल्टेज चेक करेंगे। माशाल्लाह जी, वोल्टेज माशाल्लाह ठीक आ रही है। वोल्टेज माशाल्लाह मुकम्मल आ रही है जी। वायरिंग में मसला नहीं है। स्पार्क प्लग माशाल्लाह जी ठीक है इसका। इसकी इग्निशन कोयल चेक करते हैं। मसला इसका इग्निशन कोयल में आ रहा है। ये इसका बूट क्रैक हुआ है। यहाँ से जो करंट है वो शॉर्ट हो रहा है, इसलिए ये गाड़ी मिसिंग कर रही है। ये रिप्लेस करेंगे। बूट चेंज कर दिया है, अब चेक करते हैं ये लगा के कितना फिटिंग कर दो। काम मुकम्मल हो गया, गाड़ी करते हैं स्टार्ट। चेक करते हैं जी। ये माशाल्लाह ओके होगी। लाइट इसकी ऑफ होगी, नहीं कर रही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें। अपनी दिमाग 5 टेंशन अल्लाह हाफ़िज़।